गाड़ी के हाड़ू नहीं ना गाड़ी के गतकाली आम एसपी बलांगीर निर्देश क्रमे आमर गोटे 407 पिकअप वेहिकल ह्यूज क्वांटिटी कफ सिरप आसुची बोली खबर मिलला। तो से आमर सदर थाना स्टाफ समस्ते जाकर खोटपाली पाखे गोटे ब्लॉकिंग लगला टाइम गोटे गाड़ी 407 तार नंबर हूँ CG04 JD4498 से कोविड परमिशन ये भाया मरा होता से गाड़ीटा डिटेन कराला टाइम से 5टा बस्तार पाइलु आम ह्यूज एस्कफ सिरप आ गोटे जेनक्सा से ये कला से 3 जन लोक थे जड़े पीतवास साहू से हूँ अयला तुंगा लरंभार विशिकेशन पुटेल लुहासिंगा से लरंभा थाना आ विमलपुर से आमर सिंदूर बाहाल आम थाना से टोटाल कासे मजिस्ट्रेट को रिक्वेशन दिया आसला से सर्च सीजर कला टाइम 1605 बोतल एस्कफ सिरप सीज हो 3टा मोबाइल फोन आउ 407 जो मैक्स पिकअप गाड़ी नंबर CG04 JD4498 सीजा ये गाड़ीटा पचरा जगह नयागढ़ रू आसूला से भी आहरी 2-3 जन एक्यूज अच्छा जेन मैंने बलांगीर उतरी मैंने ओह्ल जाते से मैंने माल घसियान पाखे डेलीवरी देवाई इंस्ट्रक्शन देते से हिसाब से नहीं जाऊँ। तो बाकी तदंत चलती से जेन अन्य आम गत थर जो ऑपरेशन क्लीन ये करूँ ये से जड़े 2 जन रही तो मोस्ट प्रोबेबली से ये थी आमर इन्वेस्टिगेशन जहाँ कहूँ।